अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो आपने बंदर मानुस या मंकी मैन की अफवाह तो सुनी होगी। ये 2001 में मिडल में शुरू हुआ था। कहते हैं रात के दरमियान 4 बजे तक एक बंदर जैसा आदमी घरों के ऊपर कूदता था और लोगों को उसने बहुत सारे लोगों को ज़ख्मी भी कर दिया था। कहते हैं 20 जनों को उसने ज़ख्मी कर दिया था। उनके शरीरों पे बड़े बड़े घाव थे। वो बंदर जैसा दिखता था और उसने कई सारी घरों को नुकसान भी किया था। ये अफवाह उड़ी थी दिल्ली में, जो बहुत प्रचलित हुई थी। आपको क्या लगता है? ऐसे और फाइट जानने के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।